तो कस्टमर का कंप्लेन था हमारा मशीन प्रॉपर वर्क कर रहा है बट पानी ड्रेन नहीं हो रहा है। हमने जाके चेक किया, मशीन एरर 18 शो कर रहा था जिसका मॉडल नंबर WAK2006IN था। एरर कोड के अकॉर्डिंग मशीन का ड्रेन पंप खराब हो चुका था। हमने फटाफट से मशीन को ओपन किया। ड्रेन पंप को ओपन करने के बाद हमने ड्रेन पंप को प्रॉपरली चेक किया। ड्रेन पंप में बहुत ज़्यादा गंदगी होने की वजह से ड्रेन पंप में ये प्रॉब्लम आ रहा था। ड्रेन पंप कभी कभी स्टार्ट हो रहा था, कभी नहीं हो रहा था। हमने मशीन में न्यू ड्रेन पंप को चेंज किया, मशीन को प्रॉपर से फिट किया। मशीन को फिट करने के बाद 1 बाय 1 टेस्टिंग मोड को रन किया। अभी मशीन प्रॉपर वर्क कर रहा है। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइए कि ड्रेन पंप का प्रॉब्लम क्यों आता है।